हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू योर ओन अनु फूड जंक्शन। वैलेंटाइन डे के मौके पर मैं आपके लिए एक बहुत ही टेस्टी रेसिपी लेके आई हूँ जो कि है लव बाइट्स। तो आइए, आपके लव्ड वंस के लिए आप इसे बनाने के लिए देखें इसके इंग्रेडिएंट्स और इसे बनाने की रेसिपी। Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. इसके लिए हमें चाहिए 125 ग्राम पनीर, लगभग 2 प्याज मोटे मोटे इस तरीके से टुकड़ों में कटे हुए, 1 शिमला मिर्च ये भी डाइस्ड में कटी हुई, 1 टीस्पून कॉर्नफ्लोर, 1 टीस्पून मैदा, लगभग 1.5 टेबल स्पून टोमेटो सॉस, नमक आपके स्वादानुसार। फिलिंग के लिए हमें जो सामग्री चाहिए वो है अदरक कद्दूकस किया हुआ। यहाँ पे मैंने इस तरीके से इसको बारीक टुकड़ों में काटा है, आप चाहें तो इसे कद्दूकस भी कर सकते हैं। हरी मिर्च बारीक कटी हुई, आम पापड़ छोटे छोटे बारीक टुकड़ों में कटा हुआ, काली मिर्च और नमक आपके स्वादानुसार। तो आइए शुरू करते हैं इसे बनाना। सबसे पहले एक मिक्सिंग बाउल में हम फिलिंग तैयार करेंगे, जिसमें हम अदरक, हरी मिर्च, आम पापड़, स्वादानुसार काली मिर्च और नमक को डाल के एक फिलिंग तैयार कर लेंगे। कि हमारी फिलिंग तैयार हो गई है। अब हम इसकी कवरिंग तैयार करते हैं। एक मिक्सिंग बाउल में पनीर लेंगे और पनीर को क्रश कर लेंगे। अब इस क्रश्ड पनीर में मैदा, कॉर्नफ्लोर, काली मिर्च और नमक, ये सभी सामग्री डालकर इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसको एक बाइंडिंग कैपेसिटी में हमें करना है। अगर आपको लगे कि आपका मैदा कम है, ये बाइंड नहीं हो रहा है, तो आप थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर या मैदा कुछ भी ऐड कर सकते हैं। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब हम इसे छोटे छोटे इस तरीके से लेंगे। थोड़े से डोस में हम हमारी फिलिंग को मिक्स करेंगे। ये अंदर जो चटपटी फिलिंग है ये बहुत ही अच्छा टेस्ट देगी। अब हम इसे इस तरीके से हार्ट की शेप देंगे। अगर आप हार्ट की शेप न दे पाए तो आप इसे सिंपल गोल भी रख सकते हैं। ये देखिए, बहुत ही आसानी से बहुत ही प्यारी हार्ट की शेप हमने दे दी है। इस तरीके से हम अपने सारी पनीर की फिलिंग करके उसे तैयार कर लेंगे। ये हमारी सभी लव बाइट्स तैयार हो गए हैं। अब हम इन्हें शैलो फ्राई करेंगे। बहुत ही कम तेल में नॉनस्टिक तवे पे हम इन्हें शैलो फ्राई करेंगे। हम तवे पे बहुत हल्का सा ऑयल डालेंगे। हमने नॉनस्टिक पैन लिया है, इसलिए हमें बहुत ज़्यादा तेल की ज़रूरत नहीं है। अब हम इस पे इस तरीके से हमारे सभी लव बाइट्स को प्लेस करके, ये बहुत सॉफ्ट है इसलिए बहुत ध्यान से इनको रखें। अब हम इन्हें धीरे धीरे पलट के इसको सेक लेंगे। इसे बहुत ज़्यादा तेज आंच पे नहीं सेकेंगे, नहीं तो पनीर जल जाएगा।
देखिए एक तरफ से सिक गए हैं। इस तरीके से बहुत ही धीरे, बहुत ही ध्यान से हम इनको पलट लेंगे। हमारे लव बाइट्स एक तरफ से सिक गए हैं और हमने इन्हें पलट दिया है और दूसरी साइड से सिक रहे हैं। जब ये दोनों तरफ से अच्छी तरह सिक जाएंगे तो तब हम इन्हें प्लेट में निकाल लेंगे और उसके बाद का प्रोसेस करेंगे। ये हमारे सभी लव बाइट्स दोनों तरफ से अच्छी तरह से सिक गए हैं। इनको सेकते वक्त ध्यान रखें, ये बहुत ही सॉफ्ट हैं, तो इनको बहुत ही डेलिकेटली आप इनको दोनों तरफ से सेकेंगे। आइए अब इसके लिए मसाला तैयार करते हैं। एक नॉनस्टिक पैन में हल्का सा लगभग 1 टीस्पून तेल लेंगे और उसके गर्म होने पे हम उसमें जो हमने डाइस्ड प्याज थे उसे डालेंगे। हमें इसे बहुत ज़्यादा नहीं सेकना है, हल्का सा सिर्फ इसका कच्चापन ख़त्म करना है। अब हम इसमें शिमला मिर्च डालेंगे। बहुत हल्का सा नमक डालेंगे क्योंकि हमने नमक ऑलरेडी उसमें यूज़ किया है, और हल्की सी काली मिर्च। शिमला मिर्च और प्याज सिक चुके हैं। हमें शिमला मिर्च को एकदम पकाना नहीं है, ये हल्की क्रंची रहेगी तो अच्छी रहेगी। अब हम इसमें टोमेटो सॉस ऐड करेंगे। और अब हम इसमें धीरे धीरे हमारे लव बाइट्स भी डाल देंगे। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सॉस की मात्रा को आप अपनी इच्छा अनुसार और भी बढ़ा सकते हैं। और लगभग 1 से 1.5 मिनट के बाद हम गैस को बंद कर देंगे। तो लीजिए तैयार है हमारे बहुत ही टेस्टी लव बाइट्स। आप इन्हें घर पर ज़रूर से बनाएं और सबको खिलाएं और तारीफ़ पाएं। साथ ही साथ मेरे चैनल पर अपने व्यूज़ देना, उन्हें कमेंट करना और मेरी वीडियोस को लाइक करना ना भूलें। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि आप मेरे सभी वीडियोस को सबसे पहले देख सकें। थैंक यू।